अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हमारे पास रिपेयरिंग के लिए आया है कैनन का 70-200 f2.8 लेंस। इशू क्या आ रहा है, जैसे ही हमने एक्सपोज का बटन दबा रहे हैं, ये आप देख सकते हैं इसका जो फोकस है वो घूमे जा रहा है, इस तरह से क्लिक नहीं कर रहा। कभी बार क्लिक कर देता है और बाय द वे नहीं करता। ये आप देख सकते हैं इसकी मोटर भी ख़राब हो सकती है या सेंसर भी ख़राब हो सकते हैं। अगर आपके पास भी ये लेंस है और ये इस तरह का इशू कर रहा है तो आप आमिर कैमरा पे विज़िट कर सकते हैं, नियर अल्सरा होटल, शेर शाह रोड, मुल्तान, पाकिस्तान। ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।